अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम सिरप पल्मोनॉल के बारे में बात करेंगे। इंट्रोडक्शन। बेसिकली पल्मोनॉल एक कफ सिरप है जिसे हम कफ ट्रीटमेंट में इस्तेमाल करते हैं। पल्मोनॉल को हम बहुत प्रोडक्टिव एंड नॉन प्रोडक्टिव कफ, जिसे हम ड्राई कफ बोलते हैं और बलगमी खांसी बोलते हैं, दोनों के सूरत में इस्तेमाल किया जा सकता है, क्योंकि इसमें बहुत ही ज़बरदस्त कम्बिनेशन मौजूद है। इसमें तकरीबन 10 फार्मूलाज मौजूद हैं। पल्मोनॉल CCL फार्मा की प्रोडक्ट है। CCL एक मल्टीनेशनल कंपनी है। कंपोजिशन, अब हम इसकी कंपोजिशन की बात करें तो इसमें नंबर 1 है क्लोरफिनरामीन मैलिएट। ये आपका एक एंटी हिस्टामिनिक एंटी एलर्जिक साल्ट है। उसके बाद टर्पन हाइड्रेट है, पोटाशियम बाइकार्बोनेट है, अमोनियम क्लोराइड है, मेंथोल है, एफिड्रिन हाइड्रोक्लोराइड है, पोटाशियम सिट्रेट है, etc। तो इसमें कुछ ऐसे हर्बल साल्ट भी मौजूद हैं। तो इसमें एक बहुत ही ज़बरदस्त कम्बिनेशन मौजूद है। इसमें एक्सपेक्टोरेंट भी मौजूद हैं, उसके बाद एंटी एलर्जिक साल्ट भी है, उसके बाद आपके ब्रोंकोडाइलेटर भी हैं, तो बहुत ही बाइकार्बोनेट भी है इसमें, तो जिसमें आपके जो मैदे की जलन वगैरह वो भी ट्रीट हो सकती है। हाउ टू इनटेक। अब हम बात करते हैं कि पल्मोनॉल का सही इस्तेमाल क्या है। तो आपने आधा गिलास पानी लेना है, उसमें 2 चम्मच पल्मोनॉल सिरप ऐड करना है। उसे अच्छी तरह मिक्स करने के बाद आपने इस्तेमाल कर लेना है, पी लेना है। इस तरह आपको पल्मोनॉल के रिजल्ट्स बहुत ही बेहतर देखने को मिलेंगे। कंट्राइंडिकेशन। अब हम बात करें कि किन सूरतों में आप पल्मोनॉल इस्तेमाल नहीं कर सकते, तो नंबर 1 है लीवर से रिलेटेड अगर किसी पेशेंट को कोई इशू है तो वो पल्मोनॉल इस्तेमाल ना करें। ऐसे लोग जिनको स्मोकिंग की वजह से खांसी हो वो भी पल्मोनॉल इस्तेमाल ना करें। और उसके बाद अगर बच्चे की एज 6 साल से कम है तो उनमें भी पल्मोनॉल इस्तेमाल ना करवाया जाए। हाँ, अलबत्ता आप प्रेगनेंसी में पल्मोनॉल इस्तेमाल कर सकते हैं। प्रेगनेंसी कंट्रा इंडिकेटेड नहीं है। तो ये थी आज की वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो। अल्लाह हाफिज़।